بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين صدق الله مولانا العظيم بزرگو اور بھائیو یہ قرآن کریم کی چند آیات پاک ہیں جو آج ہمارے امام صاحبان نے تراویح میں پڑھی ہیں. ان آیات کے ساتھ بعض حضرات نے شب براءت کا مسئلہ جوڑا ہے اور بہت سے بھائی شب براءت کے تعلق سے سوالات بھی کرتے رہتے ہیں. تو خیال آیا کہ جب یہ آیات کریمہ آج پڑھی گئی ہے تو اسی سلسلے میں کچھ گزارشات پیش کی جائے. سب سے پہلے یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ برابری, مساوات, اکوالٹی جس کا بڑا شور مچایا جاتا ہے اور جس کو سن سن کر کے آپ حضرات کے کان بھی پک گئے ہوں گے, یہ خلاف فطرت ایک آواز ہے. اللہ نے اپنی پوری کائنات درجات کے تفاوت کے ساتھ پیدا کی. کوئی چیز لے لو, سب چیزیں اللہ نے یکساں نہیں بنائی. جنگل کے درخت پہ لے لو, سب درخت اللہ نے اچھے نہیں بنائے, اچھے برے بنائے ہیں. بعض درخت اتنے اعلی قیمت کی لکڑی ہوتی ہے کہ قیمت ادا کرتے کرتے لوگ تھک جائیں, اور بعض درختوں کی لکڑی چولہے کے کام آتی ہے, اردو میں اس کو سوختہ کہتے ہیں, جلانے کی لکڑی, اس سے آگے کوئی قیمت نہیں. پھر ایک ہی قسم لے لو, آم, دنیا میں سارے آم یکساں نہیں. امرود, دنیا میں سارے امرود یکساں نہیں, ان کی قسمیں ہیں اور قسموں کے اعتبار سے اعلی اور ادنا ہوتے ہیں. مٹی, زمین, مٹی, آپ مٹی پر غور کیجئے, پوری مٹی اللہ نے یکساں نہیں بنائی, اس میں تفاوت رکھے ہیں, درجے رکھے ہیں. کوئی ادنا مٹی ہے, کوئی اعلی مٹی ہے, طرح طرح کے اس میں درجے قائم کیے ہیں. یہ تو محسوس مثالیں ہیں. پرندے, ان میں غور کر لیجئے, سارے پرندوں کی یکساں حالت نہیں ہے. بعض پرندے بعض پرندوں سے قیمتی ہوتے ہیں. جانور, حیوانات, سارے حیوانات یکساں نہیں ہیں. پھر کوئی بھی ایک قسم لے لیجئے, طوطے, تو سارے طوطے برابر نہیں. مرغے, تو سارے مرغے برابر نہیں. کتے, تو سارے کتے برابر نہیں. ہر قسم کے اندر اللہ نے تفاوت رکھا ہے, فطری طور پر تفاوت رکھا ہے. اب یہ تفاوت دیکھتے دیکھتے آگے آئیے. انبیاء کرام علیہم الصلات والسلام, تمام نبی یکساں نہیں, نبیوں میں بھی درجے ہیں. پھر نبیوں سے اوپر رسول, تمام رسول یکساں نہیں ہیں, رسولوں میں بھی درجے ہیں. اللہ پاک کا ارشاد ہے, تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو رسول ہیں, اللہ کے رسول ہیں, ان رسولوں میں ہم نے بعض کو بعض پر ترجیح دی ہے, بعض کو ایسی خصوصیتیں دی ہیں جو دوسروں کو نہیں دی ہیں. مثلاً ان رسولوں میں سے بعض وہ حضرات ہیں جن سے اللہ نے بات چیت کی ہے,
منہم من کلم اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان سے اللہ تعالیٰ نے بات چیت فرمائی، اور اسی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا امتیازی وصف ہے کلیم اللہ، وہ شخصیت جس سے اللہ نے بات چیت کی ہے. ورفع بعضهم درجات، اور بعض دوسرے پیغمبروں کو موسیٰ علیہ السلام سے بھی اونچا درجے دیے ہیں، ایک درجے نہیں کئی درجے موسیٰ علیہ السلام سے بھی اونچا اٹھایا ہے. موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ ہے، بے شک کلیم اللہ ہے، لیکن ان سے بعض رسولوں کو اللہ نے کئی درجوں میں اونچا کیا ہے، موسیٰ علیہ السلام سے بھی اونچے ہیں کئی درجوں میں. حضرت ابراہیم علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بہت درجوں میں اوپر ہیں، اور خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو سارے رسولوں سے بے حساب درجوں میں اونچے ہیں. ورفع بعضهم درجات، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ نے خصوصیت بخشی ہے. ورفع بعضهم درجات وآتینا عیسی ابن مریم البینات، ہم نے مریم کے صاحب زادے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو واضح معجزات دیے تھے، واضح معجزات، واضح دلائل، واضح معجزات دیے تھے. اس کا ذکر قرآن کریم میں دوسری جگہ ہے، وہ مادر ذات اندھے کی آنکھ پر ہاتھ پھیر دیتے تھے وہ بینا ہو جاتا ہے، مردے کو کہتے تھے کہ کھڑا ہو اللہ کے حکم سے تو مردہ اٹھ کے کھڑا ہو جاتا تھا، گارا لے کر کے پرندہ چڑیا بناتے تھے اور پھونک مارتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو جاؤ، زندہ ہو جاتی. کتنے واضح معجزے ہیں. وآتینا عیسی ابن مریم البینات وأیدناہ بروح القدس، اور ایک خاص خصوصیت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ ان کی تائید اور ان کو تقویت پہنچانے کے لیے ساتھ ساتھ رہتے. یہ خصوصیت بیان کی، عیسیٰ علیہ السلام کی یہ خصوصیت تھی، موسیٰ علیہ السلام کی یہ خصوصیت تھی، بعد دوسرے پیغمبروں کو موسیٰ علیہ السلام سے بھی بہت درجے اونچے اٹھایا تھا. اس آیت کریمہ سے کیا سمجھ میں آیا کہ تمام نبی ایک درجے کے نہیں ہیں، نبیوں سے اونچا درجہ رسولوں کا ہے، اور تمام رسول بھی ایک درجے کے نہیں ہیں، رسولوں میں بھی پھر تفاوت ہے. فرشتوں کو لیجئے، فرشتے سب ایک درجے میں نہیں ہیں، سب فرشتے ایک درجے کے نہیں ہیں. زمینی فرشتے جو ہیں ملئے سافل، ان کا درجہ نیچا ہے، اور آسمانی فرشتے جو ہیں ملئے اعلیٰ، ان کا درجہ بلند ہے. پھر آسمانی فرشتوں میں جو بارگاہ قدس میں، اللہ کی بارگاہ میں حاضر باز فرشتے ہیں، جو عرش الہی کو اٹھائے ہوئے ہیں اور حضرت القدس کے فرشتے ہیں، ان کا مقام دوسرے فرشتوں سے بھی اونچا ہے. پھر ان میں بھی جو چار بڑے فرشتے ہیں، حضرت جبرائیل، حضرت میکائیل، حضرت عزرائیل، حضرت اسرافیل، ان چار کا مقام ان سے بھی اوپر ہے. پھر ان چار میں سب سے اونچا مقام حضرت جبرائیل کا ہے. تو فرشتے سارے، فرشتے سارے یکساں نہیں پیدا کیے، ان کے بھی درجے اور تفاوت رکھے ہوئے ہیں. جنت، جنت کے ساری جنت اکول نہیں، اس میں درجے ہیں، نعمتوں کے اعتبار سے درجے ہیں، اور سب سے اونچا درجہ جنت الفردوس ہے، جنت المعلات ہے. جہنم، جہنم ساری یکساں اکول نہیں پیدا کی گئی، اس میں طبقات ہیں، عذاب کے اعتبار سے، عذاب کے سخت اور ہلکا ہونے کے اعتبار سے اس کے طبقے ہیں الگ الگ، فلور ہیں اس کے، سب طبقے الگ الگ ہیں، وہ بھی اکول نہیں بنائی گئی. غرض آپ کائنات میں جدھر نظر اٹھا کر ڈالیں گے، نظر اٹھا کر کے دیکھیں گے تو آپ کو اللہ کی کائنات میں تفاوت ملے گا. لہذا یہ جو اکوالٹی کا نعرہ ہے، یہ خلاف فطرت نعرہ ہے. اکوالٹی یہاں تک تو درست ہے کہ ہر ایک کے حقوق ہیں اور ہر ایک کی ڈیوٹیاں ہیں، اس حد تک تو اکوالٹی بے شک صحیح ہے، لیکن ہر اعتبار سے اکوالٹی ہو ہی نہیں سکتی، تو خلاف فطرت نہ رہا. انسانوں میں بے شمار تفاوت رکھے گئے ہیں، بے شمار تفاوت رکھے گئے ہیں. کوئی عورت ہے تو کوئی مرد ہے،
फिर औरतें सारी यकसा नहीं है, मर्द सारे यकसा नहीं है। सलाहियतों के एतबार से, दर्जों के एतबार से बेशुमार मर्दों में दर्जे हैं और औरतों में दर्जे अलग अलग हैं, और ये मर्दों में ये तफावत और औरतों में ये तफावत दुनिया की सारी अकलें तस्लीम करती। फिर तफावत भी तरह तरह का है, रंग का तफावत है, नक्शे का तफावत है, किसी को अच्छा रंग दिया है, किसी को काला रंग दिया है, किसी का बढ़िया नक्शा है, किसी का घटिया नक्शा है, तरह तरह के तफावत हैं। और आज ही आयत करीमा हमारे इमाम साहिबान ने पढ़ी है कि तमाम इंसानों को हमने माल यकसा नहीं दिया। क्यों यकसा नहीं दिया, उसकी वजह बयान की है कुरान करीम में। उस मौजू को मैं समझाने जाऊंगा तो कहीं से कहीं निकल जाऊंगा। आज ही वो आयत भी पढ़ी गई है, ये तख्त अबाउम बादन सुखरी है। अब इसी को बढ़ाते बढ़ाते आइए, दो मसले फलसफे में सबसे ऊंचे मसले कहलाते हैं, टॉप के मसले हैं, और फलसफा नाम ही इन दो मसलों का है। फलसफा यानी फिलोसफी। अब तो फिलोसफी लफ्ज आम हो गया है, हर चीज में फिलोसफी होने लगी है, लेकिन जो असल फिलोसफी है, फलसफा है, उसके जो बुनियादी मसले हैं वो दो मसले हैं, वक्त और जगह का, टाइम एंड स्पेस। यही दो मसले हैं फलसफे के सबसे ऊंचे मसले, टाइम वक्त और स्पेस माने मकान जगह। टाइम क्या चीज है और स्पेस जगह क्या चीज है, ये फलसफे के बहुत गहरे बड़े मसले हैं। 5-5 साल इस पर पीएचडी लोग करते हैं, लिहाजा हमें जरूरत नहीं वो फलसफा वालों के लिए, छोड़ दो तालिब इल्मों को, वो टाइम और स्पेस करते रहेंगे। हमें तो ये देखना है कि ये टाइम है, ये टाइम अल्लाह ने यकसा नहीं बनाया, और ये जो स्पेस है, मकान है, ये मकान भी अल्लाह ने यकसा नहीं बनाया है। जमाने ने भी तफावत रखे हैं और जगह ने भी तफावत रखे हैं। ऊपर आसमानों की ऊपर जो जगह है उसे रहने दो, हम अपनी ही जमीन का किस्सा निमट लें, कहां तक इतना दूर कहां तक हम समझेंगे, अपनी जमीन को ही देखें। जमीन में जो मकाम, काबा शरीफ जहां खड़ा है, काबा की जो चार दीवारें हैं उन दीवारों के बीच में जो काबा शरीफ का जो मकाम और रुतबा और मर्तबा है वो जमीन के दूसरे खित्तों का नहीं। इसी तरीके पर मदीना शरीफ में जहां हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक है, और जितनी जमीन हुजूर के जिस्म मुबारक से लगी हुई है, नीचे जमीन लगी हुई है, चारों तरफ जो जमीन हुजूर के जिस्म मुबारक से लगी हुई है, उसका जो मकाम है वो मकाम दूसरी जमीन का नहीं। और उलमा में ये मसला बड़ा इख्तिलाफी है कि काबा शरीफ की जमीन अफजल है या कब्र पाक की जमीन अफजल है। कोई कहता है काबा शरीफ की अफजल है, कोई कहता है कब्र पाक की अफजल है। हमें ये झगड़ा चुकाने की जरूरत नहीं है, हम उस झगड़े में नहीं पड़ते। हमें तो ये कह बस समझना है कि ये दो जगह हैं, उनका जो मर्तबा और मकाम है वो दूसरी जगह का नहीं। फिर आगे बढ़ो, सारी दुनिया में जो मस्जिदें हैं उन मस्जिदों का जो मकाम और रुतबा है वो दूसरी जगह का नहीं। एक मर्तबा हदीस शरीफ है, एक मर्तबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछने वालों ने पूछा कि अय्युल बिकाए खैरुन व अय्युल बिकाए शरुन, जमीन का कौन सा टुकड़ा सबसे अच्छा है, कौन सी जमीन सबसे अच्छी है और कौन सी जमीन सबसे बुरी है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब इरशाद नहीं फरमाया, खामोशी इख्तियार कर ली। क्यों, हुजूर को जवाब नहीं मालूम था। जब हजरत जिब्राइल अलैहि सलातो वसलाम वही लेकर आए तो वही तो वो कोई लेकर आए होंगे जो आनी है, तो हुजूर ने ये बात हजरत जिब्राइल से पूछी तो हजरत जिब्राइल भी खामोश रहे, उन्होंने भी जवाब नहीं दिया, और ये कहा कि अब की मर्तबा जब आऊंगा तो अल्लाह के यहां से पूछ कर आऊंगा, क्योंकि उन्होंने भी जवाब नहीं दिया। अगली मर्तबा जब वो वही लेकर के आए तो जवाब लाए कि खैरुल बेका ए मसाजिदुहा,
وشر البقائے اسواقہ، زمین پر جہاں مسجدیں ہیں یہ جگہیں تمام جگہوں میں سب سے بہترین جگہ ہیں، اور زمین میں جن جگہوں میں بازار اور مارکیٹ اور مال ہیں وہ سب سے بری بدتر جگہ ہیں. یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے یہاں جواب لائے. تو دیکھو زمین کے اندر تفاوت ہو گیا، یہ جگہ جہاں نمازیں پڑھی جاتی ہیں، مسجدیں بنی ہوئی ہیں، یہ جگہ سب سے زیادہ خیر ہیں اور یہ جگہ سب سے زیادہ بری ہے. اسی طریقے پر زمانے میں آئیے، زمانہ بھی سارا یکساں نہیں رکھا گیا، زمانے میں بھی تفاوت ہے. زمانے میں مہینوں میں سب سے افضل مہینہ رمضان کا ہے. دنوں میں سب سے افضل دن جمعہ کا ہے. راتوں میں پانی تھوڑا سا کیا ہوتا ہے، بس ایک دو گھنٹ کے ہی. راتوں میں سب سے افضل شب قدر ہے. پھر اور راتیں بھی افضل ہیں لیکن ان کا نمبر شب قدر کے بعد ہے. دنوں میں جمعہ کے بعد دوسرے دنوں کا بھی مرتبہ ہے، پیر کا مرتبہ ہے، جمعرات کا مرتبہ ہے، لیکن سب سے افضل جمعہ کا دن ہے. مہینوں میں سب سے افضل رمضان پاک کا مہینہ ہے. تو یہ دن، رات، مہینہ، یہ کیا چیزیں سب ٹائم ہیں، یہ ٹائم ہی کے تو حصے ہیں. تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ ٹائم تمام ٹائم یکساں نہیں رکھے گئے ہیں، بعض اوقات کو بعض ٹائم کو دوسرے ٹائم پر اللہ نے فضیلت عطا فرمائی. لہذا اتنی ساری میں نے مثالیں دی، ساری کائنات کی مثالیں دے دی، ان سے آپ یہ مسئلہ بہت آسانی سے سمجھ گئے ہوں گے کہ اللہ نے سب چیزوں کو یکساں نہیں بنایا ہے، ان میں تفاوت رکھے ہیں. یہ تفاوت کیوں ہے؟ یعنی یہ تفاوت ذاتی ہیں یا عارضی ہیں؟ یعنی اصلی تفاوت ہے یا کوئی باہر سے کوئی سبب پیش آیا جس کی وجہ سے یہ تفاوت پیدا ہوئے ہیں؟ تو یہ مسئلہ بھی سمجھ لینا چاہیے کہ ذاتی تفاوت نہیں ہے، باہر سے عارض کوئی پیش آتا جس کی وجہ سے تفاوت ہے. کہ یہ زمین اچھی ہے، بھئی کیوں اچھی ہے؟ کس کی، اس میں سے پیداوار بڑی بڑھیا ہوگی، اس میں سے کھیتی بڑی شاندار. تو یہ زمین کا یہ مرد بیکار ہے، بھئی کیوں؟ کہ بنجر ہے، اس میں جو بوؤ گے پیدا ہی نہیں ہوگا. تو یہ زمین اچھی ہے اس وجہ سے کہ پیداوار اچھی دے گی، زرخیز ہے، اور یہ زمین بری ہے اس لیے کہ بنجر ہے. تو یہ بنجر ہونا باہر سے آیا ہے اور زرخیز ہونا یہ باہر سے آیا ہے، ورنہ مٹی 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 تو یکساں ہے. اسی طرح انسان انسان تو یکساں ہے، یہ بھی انسان، یہ بھی انسان، یہ بھی انسان، یہ بھی انسان، سب انسان انسان یکساں ہیں. لیکن یہ انسان، یہ بڑے قاری صاحب ہیں، لہذا سب ان کا احترام کریں، بھی قاری صاحب ہیں. یہ انسان مفتی صاحب ہیں، تب سب احترام کریں، بھائی یہ مفتی صاحب ہیں، بھائی یہ فلاں ڈاکٹر صاحب ہیں، یہ بھی فلاں صاحب ہیں، یہ فلاں صاحب ہیں. یہ تو سب چیزیں باہر سے آئی. قاری ہونا یہ باہر سے آیا ہے، مفتی ہونا یہ باہر سے آیا ہے، ڈاکٹر ہونا باہر سے آیا ہے، انجینئر ہونا باہر سے آیا ہے، اور اس کی وجہ سے ان کے مرتبے بھی اور احترام بھی لوگ الگ الگ کرتے ہیں، اور ان کی سیلریاں تنخواہیں بھی الگ الگ ہوتی ہیں. باقی انسان انسان ہونے کے اعتبار سے تو سب یکساں، یہ بھی انسان، یہ بھی انسان، یہ بھی انسان، یہ بھی انسان ہے. اور یہ تفاوت آتا ہے، یہ باہر سے آتا ہے، کسی عارض کی وجہ سے آتا ہے. تو میرے بھائیو، اسی طریقے پر جگہوں میں جو تفاوت آتا ہے یہ بھی باہر سے آتا ہے.
वरना सब मिट्टी मिट्टी जगह जगह बराबर है। देखो काबा शरीफ की मिट्टी और टोरंटो को मिट्टी, मिट्टी होने में क्या फर्क है? वो भी मिट्टी है, ये भी मिट्टी है। और काबा शरीफ की मिट्टी वहां से उठाकर दूसरी जगह पर रख दो तो वो काबा नहीं। काबा शरीफ की मिट्टी वहां से उठा करके तुम यहां टोरंटो लाकर ढेर कर दो तो ये काबा शरीफ नहीं, क्योंकि वो जो वहां से मिट्टी यहां लाकर रखी, वो मिट्टी और टोरंटो की मिट्टी से मिट्टी मिट्टी बराबर है। कि उसने बरकत है, वो बरकत बेशक है उसमें, लेकिन काबा नहीं। मिट्टी में बरकत जरूर हुई क्योंकि वहां है तो बरकत है, मगर वो काबा नहीं है। और वो बरकत क्यों है? शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने गुलिस्तान में एक मजमून बयान किया है कि मैं एक बाग में गया, वहां मुझे मैंने एक मिट्टी देखी तो बन खुशबू, मिट्टी में से खुशबू आ रही, गिले खुशबूई दर हम्माम रोजे, हम्माम में मैंने एक बड़ी खुशबूदार मिट्टी देखी, गिले खुशबूई दर हम्माम रोजे, रसी दस दस्त महबूबे बदस्तम, महबूब के हाथ से वो मिट्टी मेरे हाथ में पहुंची, बदू गुफ्तम मुश्किया अबीरी कि अजबू ये दिलावेज तुमस्तम, मैंने उस मिट्टी से पूछा कि अरे तू मुश्क है या अंबर है कि तेरे अंदर से इतनी शानदार खुशबू आती है कि मैं तो मस्त हो गए। बदू गुफ्तम मुश्की आबीरी कि अजबू ये दिलावेज तू मस्तम, गुफ्ता मन गिले नाचीज बुदम व लेकिन मुद्दते बागुल नशिस्तम, मिट्टी ने कहा कि मैं तो मामूली मिट्टी हूं, नाचीज मिट्टी हूं, मगर एक लंबे जमाने तक मेरी फूल के साथ सोहबत रही है, मैं और फूल दोनों लगे रहे हैं। बगुफ्ता गिले नाचीज बुदम व लेकिन मुद्दते बागुल नशीस्तम, जमाले हम नशी दरमन असर कर दे, वो मेरा जो साथी था उसकी खूबसूरती ने मेरे अंदर असर किया है, वर्न मन हुमा खाकम के हस्तम, वर्न मैं तो वही मिट्टी हूं जो पहले थी। ये शेख सादी रहमतुल्लाह ने एक मजमून समझाया है कि हम नशी का के असरात आते हैं तो काबा शरीफ जहां है वहां जो तजल्लियात हैं, जो मिट्टी वहां रहेगी तो उस तजल्लियात के असरात उस मिट्टी में आएंगे और मिट्टी बरकत वाली हो जाएगी, लेकिन वो मिट्टी जब वहां से मुंतकिल हो जाए तो काबा नहीं। कि तुम उसकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने लगो, तुम उसका तवाफ करने लगो, वो काबा नहीं है। लेकिन एक जमाने तक चूंकि वहां रही है और वहां तजल्लियात का मौरिद रही है तो वहां से हटने के बाद भी उसमें खुशबू रहेगी, बरकत रहेगी। काबा असल किस चीज का नाम है? काबा असल उन तजल्लियात का नाम है जो वहां पड़ रही है। मालूम है कि उस जगह में जो बरकत आई है, काबा शरीफ की जगह में जो बरकत आई है, वो उन तजल्लियात की वजह से आई, बाहर से आई। और मदीना में जहां जिसमें पाक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दफन है, वहां की मिट्टी को जो फजीलत हासिल हुई है तो वो हुजूर के जिसमें मुबारक की वजह से हासिल हुई है। जब तक हुजूर का जिसमें मुबारक कब्र में नहीं गया था उस मिट्टी की कोई फजीलत नहीं थी, तो ये फजीलत भी बाहर से आई। देखो इसी तरीके पर ये थॉर्न क्लिफ है, इसकी वो पूरी लंबी यूनिट है, उसमें वो फजीलत नहीं है और ये यूनिट इसमें फजीलत आ गई। क्यों आ गई? यहां मस्जिद बन गई और नमाज पढ़ी जाती है और वहां बाजार है और मार्केटिंग होती है, तो अब उसमें जो कबाहत आई है वो भी बाहर से आई है और इस जगह में जो खूबी आई है वो भी बाहर से आई है। इसी तरीके पर एक पैगंबर का मर्तबा ऊंचा हो गया तो ऊंचा हो गया, वो फजीलत बाहर से आई, एक दूसरे पैगंबर का मर्तबा उनसे कम रह गया ये उसे, और उनसे कम रह गया लेकिन दूसरों से उसका भी बड़ा हुआ है कि बाहर से फजीलतें आई हैं। वरने नबी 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 यकसा है, रसूल रसूल यकसा है, फिर उनमें जो फजीलतें आती बाहर से आती। इसी तरीके पर मेरे भाइयों समझो कि टाइम में और जमाने के अज्जा में जो फजीलतें आती हैं वो भी बाहर से आती हैं, और सब टाइम टाइम इक्वल है लेकिन उसमें जो फजीलतें आएंगी वो बाहर से आएंगी। जुमा में जो फजीलत आई है वो बाहर से आई, शबे कद्र में जो फजीलत आई बाहर से आई, रमजान में जो फजीलत आई वो बाहर से आई है, आशूरा के जो 10 दिन हैं
मुहर्रम के जो 10 दिन है उनमें जो फजीलत आई बाहर से आई है, ईदेन की दिन और रातें उनमें जो फजीलत आई बाहर से आई है, उन सब की बाहर से आई है। अब सब में हर एक में कहां से फजीलतें आई हैं ये बहुत लंबा मजमून है, मैं कहां तक उसे समझाऊंगा, आप तो इतना समझें, एक मिसाल समझ लें तो उसी से फिर सबको समझेंगे। अब जुमा में फजीलत क्यों आई है, हदीस शरीफ में बयान किया गया कि जुमा में फजीलत इसलिए आई है कि जुमा के दिन में बाद बड़े अहम वाकियात जुमा के दिन में हुए हैं और आइंदा बाद अहम वाकियात जुमा के दिन में होने हैं। तो ये जो वाकियात हो चुके हैं और आइंदा होने हैं उसकी वजह से जुमा के दिन में फजीलत आई है। देखो हमारे हिंदुस्तान में 26 जनवरी को बड़ी फजीलत हासिल है, क्यों? हिंदुस्तान की आजादी का वो दिन है, तो आजादी का वाकया उस दिन में हुआ तो 26 जनवरी को वहां फजीलत हासिल हुई। ऐसे जुमा के दिन में बाद अहम वाकयात हो चुके हैं और बाद दूसरे अहम वाकयात आगे होने हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे पहला वाकया तो ये हुआ है कि जुमा के दिन में आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए हैं। फी अख्फी खुलक आदम, आदम अलैहिस्सलाम जुमा के दिन में पैदा किए गए हैं। और आदम अलैहिस्सलाम का पैदा होना हम इंसानों के लिए तो बहुत बड़ा वाकया है। आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए जब ही तो आज हम हैं, और अगर दादा ही पैदा न होते पोते कहां से होते। तो हमारे एतबार से यूं तो सारी कायनात के लिए आदम अलैहिस्सलाम का पैदा होना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अशरफुल मखलूकात इंसान है, तो अशरफुल मखलूकात का पैदा होना सारी मखलूकात के लिए शरफ है। लेकिन हम अपने एतबार से देख लें कि हमारे एतबार से हमारे दादा का पैदा होना एक बहुत बड़ा वाकया है और हमारे लिए बड़ी फजीलत है, और ये जुमा के दिन में हो वाकया पेश आया है कि आदम अलैहिस्सलाम जुमा के दिन में पैदा किए। दूसरा वाकया ये पेश आया है कि जुमा के दिन में आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया गया है। देखो आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए इस जमीन पर, पहले भी कभी मैंने समझाया था कि आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाकर धूप में छोड़ा गया है, तो धूप तो ये सूरज से धूप पड़ती है, वो तो जमीन पर पड़ती है। फिर इस जमीन पर पैदा करने के बाद आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया गया है। ये जुमा और वो जुमा, ये दो अलग अलग जुमे हैं। जिस जुमा में पैदा किया गया है उसी जुमा में जन्नत में दाखिल नहीं किया गया, कितने दिनों के बाद दाखिल किया गया नहीं मालूम हमें। बहरहाल आइंदा कोई जुमा आया उस जुमा में आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया गया। तो जन्नत में दाखिल किया जाना ये भी बहुत बड़ी फजीलत है, इससे बड़ी क्या फजीलत हो सकती है। और तीसरा वाकया ये पेश आया है कि जुमा के दिन में आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से निकाले गए, वो जो दाना खाया था और वाकया पेश आया था और आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ था कि नीचे उतरो, तो जुमा के दिन में आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से निकाले गए। जब ये हदीस के इस मजमून पर पहुंचते हैं तो हमारे तालिब इल्म पूछते हैं कि जन्नत से निकाला जाना ये क्या फजीलत है, एक आदमी को जन्नत से गेट आउट कर दिया, तो गेट आउट करना ये भी कोई फजीलत है? ये तो रोने की चीज है, हाय हमें मर गए, हाय मर गए, हमें जन्नत से निकाल दिया, हाय मर गए, ये क्या फजीलत की बात है जो हदीस शरीफ में इसे फजीलत में शुमार किया गया, ये हमारे तालिब इल्म सवाल करते हैं। तो हम उन्हें समझाते हैं कि निकाले जाने से पहले जो हम जन्नत में थे तो मुफ्त की जन्नत थी, और निकाले जाने के बाद सबसे पहली चीज जो मिली है वो तो अशरफुल मखलूकात होने का ताज मिला है। जन्नत में होते अशरफुल मखलूकात का ताज नहीं मिलता, मखलूकात के बीच में पहुंचेंगे जब भी तो अशरफुल मखलूकात बनेंगे, तो सबसे पहले तो जन्नत से निकलने के नतीजे में अशरफुल मखलूकात होने का ताज मिला, दूसरा तमगा मिला, सनद मिली अल्लाह का खलीफा होने का, जन्नत में होते अल्लाह की खिलाफत नहीं मिलती, खिलाफत तो जमीन पर आने के बाद मिली है। वईद قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة, इंसान इस जमीन पर अल्लाह का डिप्यूटी बनाया गया है, तो जब तक जमीन पर नहीं आएगा ये डिप्यूटी होने का शरफ नहीं मिलने का, जन्नत में रहते तो ये डिप्यूटी होने का शरफ नहीं मिलता, और ये इतना बड़ा शरफ है कि फरिश्तों की भी रालें टपक गई थी इस पर।
जब अल्लाह ने ये बात डिक्लेयर की कि मैं जमीन में अपना डिप्यूटी बनाने वाला हूं, तो फरिश्तों ने कहा परवरदिगार आलम हमें बनाइए, हम हर वक्त आपकी तस्वीर और तकदीस में लगे रहते हैं, कभी आंख झपकने के बकदर गाफिल नहीं होते हैं, कभी हम आपका गुनाह नहीं करते हैं, और ये मखलूक जो आप पैदा करेंगे वो तो मारधार भी करेगी, खून रेजी भी करेगी, ये करेगी वो करेगी, उसको आप अपना डिप्यूटी बनाए, उससे बेहतर हमें डिप्यूटी बनाइए। तो ये इतना बड़ा शरफ है कि फरिश्तों की राल टपक गई थी। अल्लाह ने उनको जवाब दिया कि मैं जो हिकमत जानता हूं इंसान को डिप्यूटी बनाने में, वो हुक्मत तुम नहीं जानते। तो ये जो इंसान को शरफ मिला है अल्लाह का नाइब और अल्लाह का खलीफा बनने का, डिप्यूटी बनने का शरफ, ये तो जमीन पर आने के बाद मिला है, अगर जन्नत में होते तो ये शरफ न मिलता। और तीसरी बात ये है कि अब जमीन पर आकर अमल करके, अमल के सेने में जो जन्नत हासिल करेंगे अब उसकी कदर होगी। मुफ्त की नेमत और होती है और मेहनत करके नेमत हासिल की जाए उसका मकाम और मर्तबा और होता है। और ये सारी नेमतें हमें मिली हैं जन्नत से निकाले जाने के एवज में। देखो मैं मिसाल दूं, यूसुफ अलैहिस्सलाम घर से निकाले गए, भाई उनको छीन कर ले गए, फिर कुएं में डाले, ये हुआ वो हुआ वो हुआ वो हुआ वो हुआ, होते होते मिस्र के बादशाह बन गए। तो जिस वक्त उनके अब्बा याकूब अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा और भाई का पूरा खानदान वहां पहुंचा है, तो उस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो जुमले कहे हैं कुरान करीम में, वो जुमले आए हैं कि अल्लाह ताला का बड़ा करम और एहसान हुआ कि अल्लाह ताला ने मेरे और भाइयों के दरमियान में झगड़ा पैदा कर दिया, और मेरे और भाइयों के दरमियान में निजा और झगड़ा पैदा न होता और भाई मुझे कुएं घर से उठाकर कुएं में न डालते तो मैं आज इस मर्तबे तक न पहुंचता। तो अब ये कितना बुरा वाकया है कि भाइयों ने बाप से छीनकर कुएं में डाला, लेकिन ये बुरा वाकया कितने बड़े मर्तबे का। ऐसी और बहुत सी मिसालें हैं कि शुरू में वो बुरी मालूम होती है। बाज मरतबा होता है कि एक आदमी, एक बच्चा बाप की सख्ती से तंग आ जाता है और घर से भाग जाता है। बाज मरतबा बाप बहुत सख्त मिजाज होता है और सख्त मिजाज होने से बच्चा तंग आकर घर से भाग जाता है, और घर से भाग जाने के बाद फिर अल्लाह ताला उसकी दस्तगिरी फरमाते हैं और वो बड़ा आलिम बन जाता है, बड़ा अल्लामा बन जाता है। बहुत सी, अगर ये बाप के सख्ती न होती और ये घर ही में रहता तो खेती करता या बिजनेस करता, लेकिन बाप की सख्ती एक बुरी चीज है, उस बुरी चीज के नतीजे में घर से भाग जाना पड़ा, ये भी बुरी चीज है, लेकिन उसके नतीजे में जो अल्लाह ने नेमतें दी उन नेमतों का क्या कहना, और वो सारी नेमतें मिली इसके बाद नतीजे में, तो अब वो चीज जो बुरी थी वो बुरी नहीं रही, अच्छी हो गई। तो इसी तरीके पर जन्नत से निकाला जाना इतना तो बुरा मालूम होता है कि वो जन्नत से गेट आउट कर दिया, ये क्या नेमत हुई, लेकिन नहीं और आगे बढ़ो कि जन्नत से निकाले जाने के बाद इंसान को क्या क्या मिला। अब ये सारा मंजर मिलाओ तो मालूम हुआ कि जन्नत से इंसान का निकाला जाना ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम और एहसान हुआ। लिहाजा इस वाकये को भी हुजूर ने जिक्र किया कि तीसरा वाकया ये पेश आया है कि जब जन्नत से आदम अलैहिस्सलाम को निकाला गया है तो वो भी इसी दिन में निकाला, जुमा में निकाला गया। और कुछ वाकयात आगे पेश आने, हुजूर ने फरमाया कि कयामत जुमा के दिन कायम होगी, सूर जो फूका जाएगा तो जुमा की सुबह को फूका जाएगा और कयामत वहीं से शुरू होगी। ये वाकया कयामत का कायम होना ये भी इंसान के लिए बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है। क्यों? जब तक कयामत कायम नहीं होगी कोई जन्नत में नहीं पहुंच सकता, न बड़े से बड़ा नबी भी नहीं पहुंच सकता, मामूली मोमिन भी नहीं पहुंच सकता। कयामत कायम होगी, उसके बाद हिसाब किताब होंगे, उसके बाद जन्नत ही जन्नत में पहुंचेंगे। तो इस एतबार से कयामत का कायम होना ये अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है। तो ये हुजूर ने चंद वाकयात बताए कि ये वाकयात जुमा में हो चुके हैं, आइंदा ये वाकयात जुमा में होने हैं, इस वजह से अल्लाह ताला ने जुमा को फजीलत दी। तो कुछ वाकयात इधर हैं, कुछ वाकयात इधर होने हैं, और एक चीज जुमा में करंट है, फिलहाल है, वो ये है कि जुमा के
जुमा में, जुमा कहां से शुरू होता है, जुमे रात का सूरज गुरूब हो और जुमा शुरू हो, और जुमा का सूरज गुरूब हो और जुमा खत्म हो, ये 24 घंटे इस्लाम में रात पहले आती है। तो ये जो 24 घंटे जुमा के हैं, इस जो 24 घंटों में एक घड़ी ऐसी आती है कि उसमें बंदा जो अल्लाह से मांगे वो जरूर मिलता है। कबूलियत की घड़ी आती है, ये 24 घंटे में कोई कबूलियत की घड़ी आती है, जरा सा टाइम आता है, ये हर जुमे में आता है। जाहिर है कि जिस जुमा में ऐसी कबूलियत की घड़ी रखी गई है कि जो मांगो वो जरूर मिलेगा, तो वो दिन अफजल हो ही जाना चाहिए, बरकत वाला हो ही जाना चाहिए। वो घड़ी कब आती है मालूम नहीं कब आती है। जैसे रमजान में शबे कदर आती है और उसके ये फजीलत और ये फजीलत और ये फजीलत और ये फजीलत, मगर कब आती है मालूम नहीं कब आती है। उसे छुपा दी गई है ताकि ढूंढने वाले सारे रमजान की हर रात में ढूंढे। ऐसे इस घड़ी को भी छुपा दी गई है, कब आती है मालूम नहीं कब हमारी सारी शुरू होंगी। तो इस वक्त से लेकर के इमाम सलाम जुमा का फेरेगा, इस दरमियान में ये किसी वक्त घड़ी आ जाती है। ये हजरत इमाम शाफी अलैहि रहमा की राय है, हजरत इमाम अबू हनीफा अलैहि रहमा की और हजरत इमाम अहमद इब्न हम्बल अलैहि रहमा की। हजरत इमाम अबू हनीफा और हजरत इमाम अहमद इब्न हम्बल अलैहि रहमा की राय ये है कि ये घड़ी आती है जुमा के दिन असर के फर्ज पढ़ने के बाद से लेकर सूरज गुरूब होने तक। जिस वक्त भी आप असर के फर्ज पढ़ चुके और आपने सलाम फेरा, अब इस वक्त से लेकर सूरज गुरूब होने तक इस दरमियान में यह घड़ी किसी वक्त आती है। ये जो कायम की है अइमा ने, ये रिवायात की बुनियाद पर है। कुछ रिवायात ऐसी है जिससे ये समझ में आता है, कुछ रिवायात ऐसी है जिससे ये आता है, वरना असल बात तो ये, जैसे शबे कदर के बारे में कुछ रिवायात है जिससे मालूम होता है कि 27वीं होती है, और कुछ से मालूम होता है 21वीं होती है, और कुछ से मालूम होता है आखिरी अशरे की आखिरी ताक रातें होती है। रिवायात की बुनियाद पर सब ऐसा, यहां भी रिवायात की बुनियाद पर है, वरना सही बात तो यह है कि शबे कदर पूरे रमजान में आती है, मालूम नहीं कब आती है। रमजान की हर रात शबे कदर हो सकती है, लिहाजा रमजान की हर रात में शबे कदर ढूंढो, यानी रमजान की हर रात में नमाजें पढ़ो, तिलावतें करो, जिक्र करो, इबादतें करो। अगर 29 और 30 रातें अगर आप जिंदा रहे, उनको जिंदा कर दिया इबादतें की, तो आपको यकीनन शबे कदर मिल गई। और अगर एक रात भी सो गए तो हो सकता है वही रात शबे कदर हो। इसी तरीके पर सही बात यह है कि वो घड़ी कब आती है मालूम नहीं, और ये थोड़ी बहुत टाइम की गई है, मतलब 24 घंटे में किसी वक्त वो घड़ी आती है, लिहाजा पूरे 24 घंटे में ढूंढो इसे। एक साहिब थे अकल के अकल से पैदल, तो उन्होंने ये हदीस सुनी और उन्होंने कहा वाह वाह मालदार बनने का बड़ा अच्छा नुस्खा हाथ आ गया। उन्होंने ये किया कि खेत में गए, एक बड़ा सा ढेला लाए मिट्टी का ढेला बनाकर, और जुमा के दिन असर के नमाज से पहले लाकर सामने रख दिया, और सलाम फेरते ही उस ढेले पर हाथ रखे और मुसलसल कहना शुरू किया, या अल्लाह ये सोने का बन जाए, या अल्लाह ये सोने का बन जाए, या अल्लाह ये सोने का बन जाए, या अल्लाह सोने का बन जाए, या अल्लाह सोने का बन जाए, रुकता ही नहीं बीच में। उसने कहा यहां से लेकर यहां तक वो घड़ी आती है, तो किसी वो जब घड़ी आएगी तो मेरा ये जुमला ये सोने का बन गया, बस जिंदगी कामयाब हो गई। बड़ा मालदार होने का बड़ा अच्छा नुस्खा है। खैर वो कहता रहा कहता रहा कहता रहा सोने का बन जाओ, बोलते मिट्टी का मिट्टी है। यहां तक के अंधेरा होने लगा और ऐसा महसूस हुआ कि सूरज डूब गए, तो फिर वो कहते कहते थक तो गया ही था, घंटा डेढ़ घंटे से वजीबा पड़ रहा, थक तो गया ही था, तो झल्ला गया और उसने कहा या अल्लाह ये सोने का नहीं बनता, ये लोहे का बन गया। वो उसी वक्त घड़ी आई और वो लोहे का बन गए। ये सब लतीफ है। तो देखो जुमा के दिन में फजीलतें कहां से आई हैं, कुछ वाकयात इधर पास्ट टाइम में हो चुके हैं, कुछ वाकयात आगे फ्यूचर टाइम में होने हैं, और कुछ फजीलत ही करंट है कि हर जुमा में ये घड़ी आती है। ये जो बाहर के सारी चीजें हैं इसने जुमा के दिन में फजीलत पैदा की।
इसी तरीके से आप समझ लें कि जितने जमानों में बरकतें और फजीलतें और अहमियतें पैदा हुई हैं वो सब बाहिर से फजीलतें पैदा हुई हैं, और हर एक की तफसील करने जाएंगे तो बहुत लंबी बात हो जाएगी। अब आइए रमजान शरीफ की फजीलत क्यों पैदा हुई है। आप हजरात जानते हैं, इसे कोई ज्यादा तफसील से नहीं समझाना कि रमजान शरीफ में फजीलत पैदा हुई है इस वजह से कि रमजान शरीफ में कुरान शरीफ नाजिल हुआ है। जहां रमजान के रोजे फर्ज किए गए हैं तो वहां अल्लाह ने यह वजह बयान की है कि रमजान के रोजे क्यों फर्ज किए गए, बाकी 11 महीनों के में से किसी महीने के क्यों नहीं किए गए। तो वहां अल्लाह ने वजह बयान की है, शाहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरान। रमजान के महीने में सुरखाब का पर लग रहा है, खसूसियत है वो ये है कि रमजान के महीने में कुरान उतारा गया है। इसकी वजह से रमजान के महीने को शरफ और बुजुर्गी हासिल हुई है और इसके रोजे फर्ज किए जा रहे हैं। रमजान के महीने में शबे कद्र को जो फजीलत हासिल हुई है वो क्यों हासिल हुई है, वो भी इसीलिए हासिल हुई है कि शबे कद्र में कुरान उतारा गया है। तो शबे कद्र को जो फजीलत हासिल हुई वो भी इसलिए हुई है कि उसने कुरान उतारा है, और रमजान को फजीलत हासिल हुई वो भी इसलिए हुई कि उसने कुरान उतारा है, क्योंकि शबे कद्र रमजान में है। लिहाजा जब शबे कद्र में कुरान उतरा है तो रमजान में भी उतरा, और जो करीब तरीन है उसको बहुत ज्यादा फजीलत है, और जो दूर हो गया उसकी फजीलत कम। शबे कद्र में कुरान उतरा तो इसकी फजीलत बढ़ गई। कितनी फजीलत बढ़ गई? अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि लैलतुल कद्र 1000 महीनों से बेहतर है, इक्वल नहीं, 1000 महीनों के इक्वल नहीं, 1000 महीनों से बेहतर है। और 1000 को 12 से डिवाइड कीजिए तो 83 इयर्स बनेंगे, और फिर ऊपर कुछ महीने बच जाएंगे। तो वो अकेली एक रात 83 साल से बेहतर है। इतनी बड़ी फजीलत उस रात को मिली क्यों? इसलिए कि उस रात में कुरान उतरा। फिर वो रात क्योंकि रमजान में है, लिहाजा रमजान को भी फजीलत हासिल हुई, और इतनी फजीलत हासिल हुई कि रमजान के रोजे फर्ज कर दिए। देखो इसकी मिसाल ऐसी है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की कोई चीज हो, बाल मुबारक हो, टोपी मुबारक हो, कुर्ता हो, वगैरह वगैरह हो, और उस हुजूर के कुर्ते को इस रुमाल के अंदर आप लपेट कर रखें तो ये कपड़ा भी बरकत वाला हो जाए, और वो हुजूर का जो कुर्ता है वो भी बरकत वाला है, मगर उस कुर्ते की बरकत और इस रुमाल की बरकत में तफावत रहेगा। क्यों? वो कुर्ता हुजूर से ज्यादा करीब रहा है, और ये रुमाल उस कुर्ते से करीब है, और कुर्ते के वास्ते से हुजूर से करीब हुआ है। लिहाजा जितनी फजीलत हुजूर के उस कुर्ते की होगी उतनी फजीलत इस रुमाल की बरकत नहीं होगी, इससे कम रहेगी। इसी तरीके से समझो कि कुरान इस रात में उतरा, लिहाजा इस रात का कुर्ब कुरान से ज्यादा हुआ, और ये रात है रमजान में, लिहाजा रमजान का कुर्ब नुज़ूल कुरान से थोड़ा दूर हो गया। तो रमजान की फजीलत भी ये वाकया जो पेश आया, और शबे कद्र की फजीलत भी ये वाकया जो पेश आया, इसकी वजह से ये दोनों की फजीलत है। यहां रुक कर ये समझना चाहिए कि कुरान करीम के नुज़ूल दो हुए। एक नुज़ूल तो कुरान करीम का हुआ है लोहे महफूज में से, सारा कुरान करीम एक बारगी एक साथ पहले आसमान पर समाए दुनिया पर बैते मामूर में उतारा गया है। बैते मामूर जैसे जमीन पर काबा शरीफ है, अल्लाह का घर है, इसके मुकाबिल में पहले आसमान पर अल्लाह का एक घर है, उसका नाम है अल बैतुल मामूर। अल बैत माने हाउस घर, और अल मामूर के माने आबाद, वीरान का मुकाबिल, अल बैतुल मामूर यानी आबाद घर। आबाद किस बात से? उस वहां फरिश्ते जो इबादत करने वाले हैं उन इबादत करने वालों से वो घर आबाद है। और कितना आबाद है? एक हदीस शरीफ में बयान किया गया कि बैते मामूर की जो इबादत करने वाले फरिश्ते हैं वो इतने फरिश्ते इबादत करने वाले हैं कि जो एक मर्तबा बैते मामूर का तवाफ कर लेते हैं
तो वो जो लाइन खड़ी है फरिश्तों की अनुताह करने के लिए आ रही है, उस लाइन में फिर जाकर खड़े हो जाते हैं। और जो फरिश्ता एक मर्तबा तवाफ करने आ गया, उसे फिर कयामत तक दोबारा उसका नंबर नहीं लगेगा। वो इतनी लंबी लाइन है कि भाई जिसका एक मरतबा नंबर लग गया वो लग गया, बाकी कयामत तक इंतजार में खड़े हैं, दोबारा नंबर नहीं लगना। इतनी लंबी क्यों है? वहां इबादत करने वाले फरिश्तों की, तो वो बैत इतना आबाद घर है, तो वो जो आबाद घर है आसमान का काबा है, और लोहे महफूज में से सारा कुरान करीम एक बार ही यहां उतारा गया था। ये उतारा गया, ये भी शबे कदर में उतारा गया है। ये सारा कुरान जो लोहे महफूज से बैते मामूर में उतारा गया, ये भी शबे कदर में उतारा गया है। ये शबे कदर और है, जैसे आदम अलैहिस्सलाम ने बताया था कि पैदा किया गया वो जुमा और है, जन्नत में दाखिल किया गया वो जुमा और है, जन्नत से निकाला गया वो जुमा और है। इसी तरीके से यह समझो कि आसमान से लोहे महफूज से जो समाये दुनिया पर पूरा कुरान एक साथ उतारा गया शबे कदर में, ये शबे कदर और है। फिर वहां से जमीन पर नुजूल शुरू हुआ, तो जमीन पर जो पहली वही आई है वो भी शबे कदर में आई। फिर उसके बाद में थोड़ा थोड़ा 23 साल में मुतफरिक आता रहा, लेकिन पहली वही जमीन पर जो आई वो भी शबे कदर में आई। वो कैसा उसका वाकिया ये है, आप हजरात जानते हैं, आपने जो हजरात हज में गए होंगे तो मक्का मुकर्रमा में एक पहाड़ है, उसका नाम है जबल रहमत, जबल नूर, जबल रहमत नहीं जबल नूर। उस जबल नूर की चोटी पर एक गार है, गारे हेरा, और आप हजरात में से कोई वहां गए भी होंगे उस गार को देखने के लिए। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को 40 साल में नबूवत मिली, उससे 6 महीने पहले से, अभी 40 साल हुजूर की उम्र मुबारक पूरी नहीं हुई, अभी 6 महीने बाकी हैं, कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तबीयत में ऐसा महसूस हो, तबीयत में ऐसा पैदा हुआ कि लोगों से अलग तन्हाई में रहें और अकेले रहकर अल्लाह की इबादत करते रहे। ये हुजूर की तबीयत में ऐसा पैदा हुआ खुद ब खुद। अब घर में और आबादी में तन्हाई कहां मिले, फिर घर में बीवी है, छोटे छोटे बहुत सारे बच्चे हैं, लोग मिलने जुलने वाले हैं, घर में कहां मिले। तो हुजूर घर से खाने पीने का सामान लेकर के हफ्ता 10 दिन का, अरब में उस जमाने में सत्तू वत्तू खाते थे, पानी पी लिया करते थे, तो ऐसा सामान खाने पीने का लेकर के हुजूर इस पहाड़ के ऊपर इस गार में जाकर के रहते थे, 8-10 दिन वहीं रहते थे, और जब खाना खत्म हो जाता था तो फिर हुजूर वापस तशरीफ ले आते थे और चंद दिन घर रहते थे, घर को संभालते थे, घर की जरूरियात देखते थे, और चंद दिन घर रहकर घर को संभाल कर जरूरियात का इंतजाम करके फिर टिफिन लेकर के 8-10 दिन के लिए वहीं गार में चले गए। उस गार में जाकर, उस पहाड़ पर, उस गार में क्यों रहे? वो वहीं जाकर गार का मुआयना करोगे तो समझ में आएगा, यहां से समझ में नहीं आएगा। कभी जाना हो तो उसको मुआयना कीजिए, वो गार यूं दो पत्थर यूं रखे हुए हैं कुदरती, और उसके बीच में फकत एक आदमी खड़ा होकर नमाज पढ़ सकता है, दो आदमी एक साथ नमाज नहीं पढ़ सकते। और ये दो पत्थर यूं रखे हुए तो आगे यूं इतना सुराख है, आगे जाकर पत्थर मिले नहीं है इतने, और वहां नमाज पढ़ के तुम बैठो तो उस सुराख में से सीधा काबा नजर आ रहा है। कभी जाओ तो उसका मुआयना कीजिए, वो करीब उसका महल वकूह है, कि जैसे दूरबीन हो उस आदमी बैठा है तो उस सुराख में से सामने सीधा पूरा काबा उस सुराख में नजर आ रहा है। तो इस खसूसियत की वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस गार को मुंतखब किया था। फिर ये पहाड़ तमाम पहाड़ों से बहुत ऊंचा है, तो छोटे छोटे पहाड़ों पर तो लोग पहुंच भी जाते हैं, चरवाहे वगैरह पहुंच जाते हैं, इस तक पहुंचना तो बड़ा मुश्किल है, दिल गुर्दे वाला ही पहुंचता है, आधे से उतर आते हैं लोग। तो यहां हुजूर का मामूल था, ये नबूवत मिलने से 6 महीने पहले से ऐसा हुआ था। हजरत आयशा की जो ताबीर है वो ये है कि हुब्बिब इलैहिल खला, तन्हा रहना हुजूर को अच्छा मालूम होने लगा, तन्हा रहकर अल्लाह की इबादत करें, तो ये सिलसिला चल रहा था। एक मरतबा ऐसा हुआ, हुजूर की उम्र मुबारक ठीक 40 साल पूरे हुए और हुजूर का नाश्ता पानी का सामान भी खत्म हो गया, और अब हुजूर को घर आना है, लौटकर शाम को घर आना है। देखो दिन में तो पहाड़ बहुत गर्म होते हैं, उन पहाड़ों पर चढ़ना उतरना बहुत मुश्किल, इसीलिए अरब में सफर भी आमतौर पर रात में ही करते हैं, दिन में बहुत जमीन गर्म हो जाती है।
तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सूरज गुरूब होने के बाद, सूरज गुरूब होने तक तो गार में रहे, और सूरज गुरूब होने के बाद थोड़ी देर के बाद देखा कहा पत्थर अब ठंडे हो गए होंगे, तो हुजूर गार में से निकले घर आने के लिए। वो गार में से निकले तो गार में से निकलोगे तो आगे थोड़ी सी एक जगह है, गार में से निकलकर इस जगह पर पहुंचे तो हजरत जिब्राइल अलैहि सलातो वस्सलाम नमूदार हुए, और इंसानी शक्ल में, फरिश्ते की शक्ल में नहीं आए, पहली मरतबा फरिश्ते की शक्ल में नहीं आए, इंसानी शक्ल में आकर खड़े हुए। और उन्होंने हुजूर से कहा कि इकरा, पढ़िए। तो हुजूर ने फरमाया कि मा अना बिकारी, मैं तो पढ़ने पढ़ा हुआ नहीं हूं। तो हजरत जिब्राइल ने हुजूर को अपनी बाहों में लेकर सीने से लगा करके दबाया और भींचा। हुजूर फरमाते हैं कि मुझे इतना भींचा कि बलगा मिन्निल जोहद, मेरी ताकत जवाब दे गई, इतना भींचा, और फिर छोड़ दिया और फरमाया इकरा, पढ़िए। तो हुजूर ने फिर वही जवाब दिया कि मा ना बेकारी, मेरा पढ़ा हुआ नहीं हूं। तो उन्होंने फिर सीने से लगाया हुजूर को और फिर भींचा खूब, फिर छोड़ दिया और कहा पढ़िए। हुजूर ने फिर यही जवाब दिया कि मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूं। तो फिर तीसरी मर्तबा हुजूर को बाहों में लेकर के उन्होंने खूब भींचा और भींच करके छोड़ दिया, और अब के उन्होंने फकत इकरा इतना नहीं कहा, बल्कि ये कहा कि इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, ये कुरान की पहली आयत है। अब तक जो इकरा कहते थे वो कुरान का पहला लफ्ज बोलते थे, तो अब के तीसरी मर्तबा वो ये कलमा नहीं बोले बल्कि पूरी आयत बोले, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक। तो हुजूर ने उनके कहलवाने पर हुजूर ने पूरी आयत पढ़ी, तो फिर उन्होंने दूसरी पढ़वाई, तीसरी, पांच आयतें पढ़वाई, और ये पांच आयतें सूरह इकरा के शुरू की पांच आयतें, ये पहली वही, और ये वही सुना करके कुछ बोले नहीं हजरत जिब्राइल, तो वो कौन है, क्यों आए हैं, क्या है, कुछ बोले नहीं और गायब हो गए। बस ये वाक्य, ये पहली वही है। अभी देखो ये सूरज गुरूब होकर जो रात शुरू हुई ये शबे कदर है, ये सूरज गुरूब होकर जो रात शुरू हुई ये शबे कदर है, तो पहली वही जमीन पर आई वो भी शबे कदर में आई। अभी ये अजीबोगरीब अनोखा वाकया है, पहाड़ की चोटी पर एक आदमी अचानक आ जाए और इस तरह का वाकया पेश आए, उसके कुदरती तौर पर इंसान पर उसके असरात पड़ने हैं, और अभी उन्होंने कोई बात वाजे नहीं की है कि वो कौन थे, ये क्या करके गए, क्या है, अभी कुछ वाजे नहीं किया। तो हुजूर वहां से उतरे, घर तो आना ही था, तो हुजूर वहां से उतरे और वहां से जहां हुजूर का दौलत कदा था, हुजूर का घर मुबारक था, वो तकरीबन 1.5 किलोमीटर का फासला है, वहां से हुजूर के घर का 1.5 किलोमीटर का फासला है, और पहाड़ से नीचे उतरते उतरते आधा घंटा लगेगा, पौन घंटा लगेगा। तो हुजूर पहाड़ से नीचे उतरे और वहां से इतना सफर करके घर तशरीफ लाए, और घर आकर के जौजा मोहतरमा हजरत खदीजतुल कुबरा से ये कहा कि आज मुझे बहुत तबीयत मेरी घबरा रही है, और मुझे सर्दी लग रही है, और डर मालूम हो रहा है, और मुझे बुखार सा हो गया है, मुझे कंबल ओढ़ाओ, लिहाफ ओढ़ा दो। तो लेट गए हुजूर, और अभी साहब लाकर बिस्तर रिश्ते ऊपर डाल दिए। थोड़ी देर के बाद सुकून हुआ तो हजरत खदीजा ने पूछा कि क्या बात है या रसूल, अभी तो रसूलुल्लाह तो सही नहीं, अभी तो उन्होंने अपने हुजूर से पूछा क्या बात है, तो हुजूर ने सारा वाक्य बयान किया कि मैं गार से निकला घर आने के लिए, इस तरह से एक आदमी आया और ये हुआ और ये हुआ और ये हुआ। अब हजरत खदीजा भी परेशान की क्या हुआ, वो भी नहीं समझ पाई। हजरत खदीजा के जहन में ये चीज दौड़ गई कि कहीं जिन जिन भुट्टो नजर नहीं आया, ऐसे मौके पर यही चीज जहन में दौड़ती है कि रास्ते में अगर कोई ऐसा वाकया नहीं, भूत भूत मिल गया हो, जिन मिल गया हो, कोई आसेब हो, आसेब की तरफ जहन जाता है फौरन आदमी का। तो हजरत खदीजतुल कुबरा उनके खानदान के एक बड़े आदमी थे वरका इब्न नौफल, जो पहले मुशरिक थे बाद में ईसाई बन गए थे, और ईसाइयों का बड़ा इल्म रखते थे, और खानदान में अरब में उनका बड़ा मकाम, बड़े जील में समझे जाते थे। तो हजरत खदीजा हुजूर को लेकर के उनके पास गई। ये आखिरी, वो किस्सा मैं छोड़ता हूं, मुझे तो ये बताना है कि जमीन पर जो वही उतरनी शुरू हुई है वो रात में उतरनी शुरू हुई है, और मगरिब के बाद उतरनी शुरू हुई है, और ये शबे कदर है।
फिर मुतफर्रिक तौर पर दिन में रात में वही आती रही थी, इस साल में वही पूरी हुई। तो पूरा कुरान करीम समाए दुनिया से बैतुल मामूर में मुंतकिल किया गया है शबे कदर में, और फिर शबे कदर उसी किसी दूसरी शबे कदर में वहां से जमीन पर उतरना शुरू हुआ और पहली वही जमीन पर आई है। इस वजह से, इस कुरान के नुज़ूल की वजह से ये फजीलत हासिल हुई है शबे कदर को, और ये शबे कदर रमजान में है इसलिए रमजान को फजीलत हासिल हुई, और इस वजह से रमजान के रोजे फर्ज किए गए हैं। तो मेरे भाइयों, जब कुरान के उतरने से ये फजीलत, इस शबे कदर को इतनी फजीलत मिल गई, रमजान को इतनी फजीलत मिल गई, तो खुद कुरान की कितनी फजीलत होगी। देखो, हुजूर के ने जो कुर्ता पहना वो कुर्ता मुतबर्रक हो गया, वो कुर्ता जिस रुमाल में लपेटा वो रुमाल मुतबर्रक हो, तो हुजूर किस दर्जे के मुतबर्रक हो, ये समझने का असल मसला है कि जिन जिन चीजों के साथ कुरान आगे गया उनमें इतनी बड़ी बरकतें हो गई, तो खुद कुरान करीम में कितनी बरकतें हैं, यही वो नुकता है जिसे हम नहीं समझते। इतनी बड़ी दौलत और नेमत हमारे पास आज मौजूद है, लेकिन जैसी उसकी कद्र करनी चाहिए हम नहीं करते। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम कुरान करीम की जितनी कद्र करनी चाहिए उतनी कद्र करें। हो गया खत्म? इमाम साहब कहते बंद करो, इनको कहीं ले जाना है, पता नहीं कहाँ घुमाएंगे, कोई प्रोग्राम दूसरा है, किसी दूसरे प्रोग्राम में ले जाएंगे। मुझे उन्होंने पहले से अल्टीमेटम दिया था कि 10 बजे आगे मत बोलियो, मगर अब तो 10:15 हो गए हैं, ले आ गए, ये मज़मून यही रह गया। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह, اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى الله عليه وسلم يا إله العالمين ہماری خطاؤں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما، یا اللہ ہمیں اپنے دین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ دین کے جو شاعر ہیں، کعبہ شریف، قرآن شریف، پیغمبر علیہ الصلات والسلام، یہ دین کی جو امتیازی نشانیاں ہیں میرے مولا، ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی خیرات و برکات سے ہمیں مالا مال فرما، یا اللہ اس ماہ مبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، اسے وصول کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے اور زیادہ امکان اس میں شب قدر کا ہے، میرے مولا ہمیں شب قدر ڈھونڈنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہماری مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، اور تمام مسلمان مردوں کی اور مسلمان عورتوں کی مغفرت فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین۔